आप मुलेठी का चूर्ण या मुलेठी की डंडियों को चूस कर खांसी से राहत पा सकते हैं। अजवाइन बलगम को बाहर निकालकर खांसी की तीव्रता को कम करने में मदद कर सकता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरस गुण होते हैं। अजवाइन को आप चाय में डालकर आप अपनी खांसी में काफ़ी आराम पा सकते हैं। अदरक को गर्म चाय में ले सकते हैं या दालचीनी, सौंफ और तुलसी के साथ उबालकर इसका काढ़ा बना सकते हैं। इस गर्म काढ़े को धीरे धीरे पिए और आराम करें। अदरक आपको आराम देती है और तरोताज़ा महसूस कराती है। अगर आपकी खांसी अपच के कारण है तो भी यह अत्यंत असरकारक है। यदि आपको काढ़ा या चाय पसंद नहीं है तो आप अदरक के पाउडर को शहद से ले सकते हैं या इसकी घर पर कैंडी बना सकते हैं। शहद खांसी के लिए एक रामबाण औषधि है। शहद बलगम को कम करने में मदद करता है। शहद में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो गले की सूजन को शांत करके खांसी को काबू करने में मदद करते हैं। याद रखें, शहद के विषाक्त होने का जोखिम होता है, इसलिए इसे 1 साल से छोटे बच्चे को नहीं देना चाहिए। हल्दी प्रकृति का एक ऐसा उपहार है जो औषधीय, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीसेप्टिक खूबियों से परिपूर्ण है। रात को सोने से पहले गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर लेकर पीने से बलगम वाली खांसी को नियंत्रित किया जा सकता है। हल्दी से गले की खराश में भी आराम मिलता है। दूध में 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर हल्दी के प्रभाव को बढ़ाता है, जिससे खांसी पर जल्द से जल्द काबू हो सकता है। अगर आपको दूध पसंद नहीं है तो आप हल्दी को पानी के साथ भी ले सकते हैं। शहद के साथ हल्दी भी काफ़ी लाभदायक होती है। स्टीम इन्हेलेशन खांसी और वायु मार्ग में कंजेशन को तुरंत साफ करने में काफ़ी मददगार सिद्ध होता है। भाप श्वसन मार्ग में उपस्थित हानिकारक बैक्टीरिया और वायरस को भी मारती है। जब खांसी के कारण आपकी ताकत कम हो गई हो तब चिकन या मिश्रित सब्जियों का गर्म सूप एक उत्तम पेय पदार्थ है। गर्मा गर्म सूप खांसी पर सुखदायक प्रभाव डालता है। आयुर्वेद में प्राचीन काल से ही खांसी के इलाज के लिए तुलसी का प्रयोग किया जाता है। तुलसी में एंटी माइक्रोबियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेव और एंटी एलर्जिक क्षमताएं होती है जो खांसी से जल्दी राहत दिलाती है। यही वजह है कि खांसी की अधिकांश आयुर्वेदिक सिरप में तुलसी का उपयोग किया जाता है। खांसी और गले के संक्रमण के इलाज में उपयोग की जाने वाली आयुर्वेदिक दवाओं में सौंठ का उपयोग प्रमुखता से किया जाता है। ठंड लगने या जुकाम की वजह से होने वाले खांसी को दूर करने में सौंठ बहुत ही उपयोगी है।